हेलो फ्रेंड्स, दिस इज़ हनी हियर एंड वेलकम टू माय चैनल हनीका किचन। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सबसे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी क्लिक कर लें ताकि मेरी वीडियो सबसे पहले आपको देखने को मिले। आज मैं बनाने जा रही हूँ कद्दू गोश्त का लजीज सालन। बहुत मज़े का, बहुत सिंपल रेसिपी, शोरबे वाला है, बहुत लजीज भी है और बहुत मुफीद भी है। तो देख लेते हैं इसके लिए क्या क्या इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत है। मैंने अनियन लिया है, हाफ के जी के करीब है, ये स्लाइस में कट किया है। 1 kg मेरे पास चिकन है जो मैंने स्मॉल क्यूब्स में कर दिए हैं। आप बड़ी बोटियों के साथ भी इसे बना सकते हैं। कद्दू यानी पम्पकिन या लौकी है मेरे पास, जो मैंने 1 kg है मेरे पास, जो कि मैंने क्यूब्स में कर लिया है, स्मॉल क्यूब्स में इसे किया है। इसके छिलके उतार के यहाँ पे मेरे पास 2 मीडियम साइज पोटैटोस हैं। ये ऑप्शनल है, आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, बच्चे से शौक से खाते हैं इसलिए मैं इसमें ऐड कर लेती हूँ। आप चाहें तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। यहाँ पे मैं शामिल करूँगी 2 अदर टमाटोज और उसके अलावा है 1.5 स्पून जिंजर गार्लिक का पेस्ट, 2 स्पून साल्ट है मेरे पास, हाफ स्पून हल्दी यानी टर्मरिक पाउडर है, 1.5 स्पून रेड चिली पाउडर है, ग्रीन चिलीज है मैंने स्लाइस में किया हुआ है, 1.5 स्पून धनिया पाउडर है, हाफ स्पून गरम मसाला पाउडर है और है ऑयल। स्टव पे मैंने देगची रखी थी गर्म करने के लिए, स्टव मेरा फुल पे है तो मैं इसमें शामिल करूंगी ऑयल और ऑयल को दूंगी 2 से 3 मिनट गर्म होने का टाइम ताकि ये अच्छे से गर्म हो जाए। ऑयल अच्छे से गर्म होने के बाद हमने इसमें ऐड करने हैं अनियन मैंने ज़्यादा लिए हैं क्योंकि मैंने अच्छी सी एक मज़ेदार सी ग्रेवी बनानी है। कद्दू गोश्त का सालन विद ग्रेवी बहुत लजीज होता है और बहुत मुफीद होता है और बहुत ही आसानी से बन जाता है। इसे मैंने 3 से 4 मिनट फ्राई करने हैं तब तक जब तक कि ये अनियन अपना कलर चेंज कर ले, इसका कच्चापन ख़त्म हो जाए। 3 to 4 मिनट्स में अनियन ने अपना कलर चेंज कर लिया है, इसका कच्चापन ख़त्म हो गया है। तो अब हम इसमें जिंजर गार्लिक का पेस्ट ऐड करेंगे जो 1.5 स्पून हमने लिया था। इसको हम इसके साथ हल्का हल्का भून लेंगे। स्टव का फ्लेम हाई पे ही है अभी तक, इसे लो नहीं करना। इसको हल्का हल्का भून लेंगे ताकि इसका अच्छा सा फ्लेवर, अच्छा सा अरोमा आ जाए। उसके बाद मैं इसमें हाफ ग्लास वाटर ऐड करके इसको 10 मिनट्स का टाइम दूंगी अनियन को ताकि ये सॉफ्ट हो जाए और हमारी ग्रेवी जो है, रिक्वायर्ड जो शोरबा है वो इजीली हमें मिल जाए। तो मैं इसे 10 to 15 मिनट्स लाइट फ्लेम में, अब मैं फ्लेम स्लो करूंगी और लाइट फ्लेम में मैं इसको 10 to 15 मिनट्स सॉफ्ट होने का टाइम दूंगी अनियन को। आफ्टर 10 मिनट्स ये देखिए हमारा जो हमने वाटर इसमें ऐड किया था वो बिल्कुल ख़त्म हो गया है और अनियन जो है वो सुपर सॉफ्ट हो गई है और प्यारा सा इसका कलर आ गया है। तो हमने इसमें चिकन ऐड करना है और चिकन ऐड करते ही हमने इसको अच्छा सा फ्राई करना है। कोई भी मीट आइटम आप यूज़ करें, आपने उसको अच्छे से फ्राई करना होता है। तो मैंने फ्लेम कर दी है हाई और मैं इसको करूँगी अच्छा सा फ्राई। चिकन को हमने अच्छे से कर लिया है फ्राई, इसकी सारी स्मेल ख़त्म हो गई है। अब हमने इसमें ऐड करना है साल्ट जो 1.5 स्पून था हमारे पास, रेड चिली पाउडर जो 1.5 स्पून थी, हाफ स्पून टर्मरिक पाउडर यानी हल्दी पाउडर, 1.5 स्पून धनिया पाउडर और ये 2 अदर टमाटोज। ये सब चीज़ें हमने इसमें ऐड कर ली। अब हम इसे कर लेंगे अच्छा सा मिक्स। फ्लेम मैंने स्लो किया हुआ है ताकि हमारे जो स्पाइसेस हैं वो जल ना जाएं। इसको हमने 1 से 2 मिनट भून लेना है ताकि हमारे जो टमाटर हैं वो सॉफ्ट हो जाएं और जो मसाला है उसमें से सौंधी सी खुशबू आनी शुरू हो जाए। 2 से 3 मिनट में जो हमारे मसाले हैं उसमें से बड़ी प्यारी सी सौंधी सी खुशबू आनी शुरू हो गई है, अच्छे से भुन गया है ये। टमाटर जो हैं वो सॉफ्ट होने लगे हैं। तो अब हमने इसमें ऐड करने हैं कद्दू या पम्पकिन या लौकी, आप कुछ भी कह सकते हैं, जो 1 kg हमने लिए थे और इसको पीस ऑफ करके मैंने स्मॉल पीसेस में किया था कि ये ताकि ये अंदर तक कुक हो जाए, चिकन का टेस्ट आ जाए, इसमें शोरबे का टेस्ट आ जाए, ये अंदर से फीके ना रहें। आप चाहें तो आप बड़े बड़े साइज में भी, बड़े बड़े क्यूब्स में भी इसे कट कर सकते हैं। इट्स ऑल अप टू योर चॉइस। इस तरह से करके अच्छे से मसाले में 1 से 2 मिनट इसे भून लेंगे। 2 मिनट मसाले में मैंने कद्दू को अच्छे से भुना है, मसाले में मिक्स किया है। अब मैं इसको फ्लेम स्लो करके, फ्लेम लाइट करके
कवर करके 10 टू 15 मिनट्स का टाइम दूंगी। पानी ऐड नहीं करना इसमें, क्योंकि हमारे जो कद्दू हैं उनमें ऑलरेडी बहुत ज़्यादा पानी होता है, तो उसी पानी में ये कद्दू भी कुक हो जाएंगे और चिकन भी गल जाएगी। तो मैंने इसको लाइट फ्लेम में 10 टू 15 मिनट्स का टाइम देना है कुक होने के लिए, कवर करके। 10 टू 15 मिनट्स में हमारे जो कद्दू हैं और चिकन है वो ऑल डन हैं, अच्छी से खुशबू आ रही है इसमें से, वो बिल्कुल गल चुके हैं, रेडी हो चुके हैं। अब हमने इस स्टेज पे इसमें शोरबा, जितनी ग्रेवी आपको चाहिए वो ऐड करनी है। मैं 1 ग्लास ऑफ वाटर इसमें डाल रही हूँ। अगर आपने ज़्यादा ग्रेवी इसमें डालनी है, शामिल करनी है, तो आप और ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। और इसको हमने 2 मिनट्स का टाइम देना है। हाफ ग्लास ऑफ वाटर मैंने इसमें और ऐड किया है, अपनी टेस्ट अपने पसंद के हिसाब से, आप अपने हिसाब से इसमें ग्रेवी बना सकते हैं। इसके बाद मैंने इसमें ग्रीन चिलीज ऐड कर देनी है इस स्टेज पे, और गरम मसाला पाउडर जो हाफ स्पून से थोड़ा सा ज़्यादा था वो भी हमने इसमें ऐड कर लेना है। इसको कर लेंगे हम अच्छे से मिक्स। इसको हमने ज़्यादा से ज़्यादा 5 मिनट का टाइम देना है सेट होने का, और उसके बाद इसे करेंगे हम डिश आउट। तो मैं इसे लाइट फ्लेम में क्लोज करके 5 मिनट का सेट होने का टाइम दूंगी, और 5 मिनट के बाद इसको स्टफ क्लोज करके इसे डिश आउट करेंगे। जी फ्रेंड्स, हमारी कद्दू गोश्त शोरबे वाली बिल्कुल रेडी है, और मैंने इसे कर ली है डिश आउट। बहुत ही लजीज डिश है। मैं इसे सिंपल उल्टे तवे की चपातियों के साथ और सैलड के साथ जा रही हूँ सर्व करने। आप भी ज़रूर बनाएं और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें, इंजॉय करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, कमेंट करें, ताकि मैं इनकरेज होती रहूं और इसी तरह से अच्छी अच्छी जल्दी और झटपट बनने वाली डिशेज़ आपके लिए लेके आती रहूं। तो अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। टेक केयर ऑफ़ योरसेल्फ।